सुबह सुबह वंशिका लगी थी मम्मी को चिढ़ाने में, और आज मैं तो बाजार नहीं जा रही थी लेकिन ये लोग जा रहे थे। पर वंशिका आज चाची के साथ जाने की जिद कर रही थी। ये किसी के साथ जाने को तैयार ही नहीं लग रहा था। आज चाची के साथ जाने का ये पूरा मन बना चुकी है। फिर बड़ी मुश्किल से इसे छिपकली दिखाकर मनाया, लेकिन फिर थोड़ी देर में फिर से रोने लग गई। फिर शाम को मैं देखती हूँ कि आज तो बारिश लगी हुई है। हमारी बिल्ली पता नहीं किस चीज से डर रही है। वंशिका यहाँ अपनी गाड़ियों से खेल रही थी। आजकल बारिश होती है तो ठंडा होने लग जाता है। फिर मैंने पिए गर्मा गर्म चाय। मुझे मिल गई इस बारिश में फिर गर्मा गर्म चाउमीन। फिर मैंने लगाई वंशु को मेहंदी और ये देखकर तो ये खुश हो गई।